So hi guys, welcome back to our channel, The Modish Twins. So as you can see, I am today here with my rack and I'm gonna show you what are the must-haves in your wardrobe. So I'm not gonna go to the black dresses and black jeans or basic black and white pants. So I'm not gonna go there because वो तो सबको पता ही होता है. And I'm gonna show you things which are in and trendy right now. So in this video, my main purpose is to show you that what colors are in, what prints are in, what sort of clothing you can wear in this year. So here I'm with my rack. So let's get started with the smallest things. These are sunglasses. So trendy sunglasses are really in this season, and oversized ones. If you haven't tried oversized sunglasses yet, I think you must now, because they are so in this season. And all the whites and blacks, the boring sunglasses, please ditch them. Actually, white is not boring, because white comes in the funky sunglasses, and even the browns and blacks, they both are very common. And everybody has them, you know, so you can ditch your black and brown sunglasses and get your colored sunglasses. Like, I'm very experimental when it comes to sunglasses. So main to har colors mein khareed leti hu, matlab ye ek piece, ye wala particular piece hi maine itne sare colors mein khareed liya hoga. Aur agar for the disclaimer, main आप लोगों को सिर्फ एक आइडिया दे रही हूँ कि क्या ट्रेंड में है एंड क्या आप लोग बाय कर सकते हैं एंड किस प्रोडक्ट को कैसे पहना जा सकता है. मैं आप लोगों को बिल्कुल भी फोर्स नहीं कर रही हूँ कि आपको लेना ही लेना है या जो भी. इट्स टोटली अप टू यू. इफ यू लाइक देम, यू कैन ऑब्वियसली बाय देम. एंड सारे प्रोडक्ट्स के लिंक्स हम नीचे आपको दे देंगे, सो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट देम एज वेल. सो या फर्स्ट कैटेगरी आर द सनग्लासेस. मैंने सारी अपने सारे सनग्लासेस नहीं रखे हैं, बिकॉज ये वीडियो काफी लंबी हो जाती और एक एक प्रोडक्ट दिखाना इज सेंसिबल. सो या फर्स्ट प्रोडक्ट आर द सनग्लासेस, फंकी सनग्लासेस. सो यू मस्ट गेट योर्स वन. सो द नेक्स्ट स्मॉल थिंग इज द बेसबॉल कैप. सो बेसबॉल कैप्स वैसे तो बहुत टाइम से चलता आ रहा है, बट इन रिसेंट फ्यू मंथ्स आई हैव सीन अ लॉट ऑफ Hollywood celebrities and even the Bollywood celebrities, be it gym, be it dinner parties, be it lunch, be it brunch or any sort of outing for that matter, baseball caps are really in this season. So guys, get yours one. And here I am with my few baseball caps, or should I say normal caps. So these are the ones. This is my Gucci one, this is my Louis Vuitton one, and these are my budget friendly. You don't have to go for the expensive ones, obviously, because ye to ek shauk ki baat hoti hai yaar. Agar mere ko shauk tha to maine le liya, and I don't think main iske baad koi expensive hat ya cap buy karne wali hu. बट या डिफरेंट कलर्स में आई डोंट माइंड, बिकॉज ये बजट फ्रेंडली भी होती है. आई हैव एन ऑरेंज कलर, पिंक कलर, आई हैव वन इन ब्लैक कलर, दैट्स बेसिक, यू मस्ट हैव वन ब्लैक. एंड या डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में, सो दैट मतलब हर आउटफिट के साथ मैच हो जाए. द मेन मोटिव इज दैट. सो या बेसबॉल कैप ये आपको कहीं से भी मिल जाएगी. ये पर्टिकुलर कैप्स आर फ्रॉम माई ओन ब्रांड ओनली, प्रेसेस जूल. सो यू कैन कॉन्टैक्ट देम, और आप कहीं से भी ले सकते हो, लोकल मार्केट्स में भी मिल जाती हैं. बट हाँ, लोकल मार्केट्स में ना एक बात मैंने देखी है कि मिल तो सब कुछ जाता है, बट स्ट्रीट मार्केट्स में भी मिल जाता है, बट यू डोंट गेट दीज कलर्स. आई डोंट नो वाई, बट दे आर ओनली बेसिक कलर्स लाइक वाइट एंड बेज एंड ब्लैक और रेड फॉर दैट मैटर, बट यू डोंट गेट दीज कलर्स एंड दीज आर सो ट्रेंडी राइट नाउ. सो I doubt if you find them in local street markets. Please let me know in the comment section below, so I can also get some for myself. So yeah, another section was the baseball cap. Next category is the jewelry. Chunky jewelry is really in. वो तो बहुत time से है ही, but you know, एक होता है chunky jewelry और एक होता है over to do chunky jewelry. So अब थोड़ा over to do the chunky jewelry का fashion है. पता नहीं मैं क्या बोल गई हूँ, but समझ लो.
So these are my silver choker. This is one. This is my second silver choker. These are oxidized jewelry and I got it from local market only. So there are many Insta pages also. You can get them, same from them also. So I have this Dior inspired chain. It's not a real Dior, but it is inspired. So I'm okay with that because I don't wear jewelry on a regular basis. So I don't like to, I only like to invest in things I wear and use on daily basis, like my bags or the real gold jewelry and etc. So yeah, and for pearl earrings for that matter, these are really pretty and big chunky hai ye pearls iske. Chote bhi aate hai, sare sizes mein aate hai. These are again from my own brand Precious Jewels. So you can contact us and get yours from there. So yeah, the next category was jewelry. So my next category are the shoes. Sneakers are really in, and in heels, these are really in. So I'll just put these down. And sneakers तो आपको पता ही है, मतलब किसके पास नहीं होते sneakers, सबको मतलब एक ना एक point पे नीड पड़ी जाती है. It's not about only the gym or exercise. बट स्नीकर्स एक ऐसी चीज है जो हम कैजुअली कहीं पे भी कैरी कर सकते हैं. एंड दीज हील्स गाइस, दीज आर सो इन, दीज आर एम्बेलिश्ड एंड यू गेट कलर्स इन दिस ऑल्सो. सो आई एम सो सॉरी. सो दीज हील्स आर वेरी इन एंड या कहीं पे भी, दिन में भी चल सकती हैं, रात में भी चल सकती हैं. तो आप कभी भी इनको कैसे भी स्टाइल कर सकते हो. जीन्स पे भी अच्छी लगती है, ड्रेसेस पे भी, स्कर्ट्स, इंडियन वेयर फॉर दैट मैटर, तो सब पे अच्छी लगती है. सो ये तो मस्ट है ही. लास्ट कैटेगरी वी हैव इज द क्लोथिंग. सो हम टॉप से स्टार्ट करते हैं. सो इन दिस सीजन आई हैव सीन मेनी ट्यूब टॉप्स कमिंग इन एंड वेरी कैंडी कलर्ड ब्लाउजेस are coming in. I'm not talking about the sari or lehenga blouses. I'm talking about western shirts like blouses. So first I'll talk about the tube tops. So this is the balloon top. Again, please notice the colors because the colors are really in and it's not about black or white now. It's all about colors. So this is my balloon crop top and these are the strings. It's a halter top. Yeah, so agar main tube bhi pehen sakti hu. तो मतलब मेरी मर्जी है, मैं इसको कैसे भी पहनूं. सो इट्स अ ट्यूब टॉप, इट लुक्स रियली नाइस. इट्स अगेन फ्रॉम माय ओन ब्रांड. एक्चुअली ऑल क्लोथिंग हियर इज फ्रॉम माय ओन ब्रांड एक्सेप्ट फॉर द इंडियन वेयर. सो बेयर विद मी गाइस, दिस इज नॉट अ प्रमोशन वीडियो, या मैं कोई अपने आप को प्रमोट नहीं कर रही हूँ, या अपनी बार बार एड करके आपको बोर नहीं कर रही हूँ. बट या मैं अपने आप से ही, मतलब मैं अपनी ही क्लाइंट हूँ एंड आई लाइक शॉपिंग फ्रॉम माई ओन ब्रांड. सो या अगर मतलब खुद के एक क्लाइंट हो तो उससे अच्छी चीज क्या हो सकती है. सो आप कहीं और से भी बाय कर सकते हैं. आई एम नॉट फोर्सिंग यू टू डू दैट, बट अगर आपको अच्छा लगता है सो वाई नॉट. दिस इज अनदर ट्यूब टॉप. दिस इज माई फेवरेट ट्यूब टॉप इन माई वॉर्डरोब एंड दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक. दिस इज एम्ब्रॉयडर्ड एंड स्ट्रेचेबल फ्रॉम बैक. It is all wired and I'm so excited to style this one. It's so pretty, beautiful guys, I can't tell you. So another one, pink color and that green color, tube tops. So the next category is quad sets. ये मैंने आपको आज full दिख नहीं रहा होगा, but I'll try to put a picture here and there. तो मैंने ये quad set पहना है. इसको भी different styles में पहन सकते हैं. इसको casually button up भी कर सकते हो, button down भी कर सकते हो, और ड्रेस अप भी कर सकते हो, ड्रेस डाउन भी कर सकते हो. इट्स ऑल अप टू यू. मतलब गर्मी है तो मैं तो ऐसे ही प्रेफर करती हूँ कि थोड़ा एयरी भी लगता है एंड इट्स वेरी कन्वीनियंट एंड कैजुअल. सो अनदर क्वाड सेट आई हैव हियर इज दिस वाइट प्लेन. आई नो वाइट इज समटाइम्स बोरिंग, बट एज आई टोल्ड यू, एक्सेसराइज करो एंड कैप्स पहनो एंड मतलब क्या ना है, क्या नहीं कर सकते यार आप एक आउटफिट के साथ. ये कॉर्ड सेट है, इसको जरूरी नहीं है कि आपको कॉर्ड सेट की तरह ही पहनना है. इसको अलग भी पहन सकते हो एक कैंडी कलर की शॉर्ट्स और स्कर्ट के साथ. इसको भी अलग पहन सकते हो एक कैंडी जम गंजी के साथ.
या स्पेगेटी टॉप के साथ, या अगर आपको साथ भी पहनना है सो वाई नॉट, उसको एक्सरसाइज करो। इतना चोकर, ये जो सिल्वर वाला चोकर है, इस पे इतना स्मार्ट लगेगा गाइस। मतलब मेरे को तो अभी से ही अपनी स्टाइलिंग मेरे दिमाग में चल रही है कि मैं इसको कैसे स्टाइल करूंगी। ये भी मैंने अभी तक पहना नहीं है, एंड गोल्ड चेन भी इसके साथ बहुत स्मार्ट लगेगी। एंड इफ आई वेयर एन ऑरेंज कैप विद दिस, देन मतलब आउटफिट की लुक ही चेंज हो जाएगी। सो या नेक्स्ट वाज दिस। अनदर पीस इज अदर ड्रेसेस ऑफ कोर्स, बट मिडी ड्रेसेस इस साल बहुत ज्यादा इन है। मतलब आप कहीं पे भी देख लो, ज़ारा पे देख लो, या किसी इंस्टा पेज पे देख लो, या कहीं पे भी देख लो, मतलब मिडी ड्रेसेस आर स्पेशली कॉटन ड्रेसेस। ये कॉटन है और ये एम्ब्रॉयडर्ड है। ये मैंने पहन के भी पहना हुआ है एक बार। इट लुक्स रियली शीक एंड गर्ली। एंड मतलब जरूरी नहीं है कि यार अगर आपकी ये फुल बटन है तो आपको फुल बटन ही पहननी है, बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। इसके नीचे के थोड़े बटन खोलो, इसको स्लिट बनाओ एंड यू आर गुड टू गो। मतलब इसके साथ एक गोल्ड के इयर रिंग छोटे से पहनो एंड यू आर सॉर्टेड। गाइस ये ड्रेस ही अपने आप में एक पीस है। सो मतलब मिनी ड्रेसेस, गो फॉर इट। सो अनदर पीसेस वी हैव हियर आर द ब्लाउजेस व्हिच आई वाज टॉकिंग अबाउट अर्लियर। सो दीज आर द ब्लाउजेस आई वाज टॉकिंग अबाउट। दिस इज अ ग्रीन होलो शर्ट एंड दिस इज अ व्हाइट होलो शर्ट। गाइस मतलब ये तो आई थिंक ये भी मैंने पहना हुआ है एक बार, एंड वो भी इसके भी मैं फोटो आपको दे दूंगी अटैच करके। मतलब ये ना देखने में बहुत नॉर्मल है, मतलब एक कॉमन कहीं पे भी मिल जाएंगी, ऐसी फीलिंग आ रही है इसे देख के ग्रीन वाली को। बट व्हेन यू वेयर दिस, ओ माय गॉड, इट लुक्स सो ब्यूटीफुल ऑन यू। मतलब जरूरी नहीं है कि आपको ग्रीन ही लेना है, बहुत सारे कलर्स अवेलेबल होते हैं एक पीस में। एंड दिस शर्ट, ओ माय गॉड, दिस इज अ ब्यूटी गाइस। आप इसको पास से देख लो, मतलब ये होलो शर्ट है। इसके नीचे मैं एक ट्यूब पहनू या मैं इसको इसके नीचे स्पेगेटी पहनू, दैट्स टोटली माय चॉइस एंड योर चॉइस। अगर आपको कुछ भी पहनना है तो, या नहीं भी पहनना है तो तो ये ब्लाउजेस आर वेरी इन दिस सीजन। मतलब एक तो होने ही चाहिए यार, ले लो। द नेक्स्ट कैटेगरी आर द प्रिंटेड पैंट्स। बोरिंग व्हाइट एंड ब्लैक पैंट्स के जमाने जा चुके हैं, होने चाहिए सबके पास, मेरे पास भी है। बट आई डोंट लाइक टू इन्वेस्ट, मतलब आई हैव इन्वेस्टेड इनफ। मतलब आप समझ रहे हो मेरी बात, कि मैंने इन्वेस्ट इनफ कर दिया है उन चीजों पे कि मैं अब और बोरिंग क्लोथ्स नहीं खरीदना चाहती। मतलब ऐसी चीज है कि जैसे ब्लैक पैंट है तो मैंने एक ज़ारा से फॉर एग्जांपल खरीद ली, तो मैं वो मेरी और 3-4 साल चल जाएगी। सो आई डोंट नीड एनी मोर ब्लैक और व्हाइट पैंट्स। सो दीज आर द पैंट्स, I'll just open one for you. This is another one. Printed pants का तो बहुत ही मतलब ये कुछ last 2 months से तो fashion ऐसा उठा है ना। ये भी pant मैंने style की हुई है, मैं आपको photo लगा दूंगी यहाँ पे। It's beautiful guys. ये full length है, high waist है और ये इतनी pretty लगती है ना पहन के। It's so beautiful guys. मतलब आपकी क्या बोलूँ, body color एंड मतलब सब स्टाइल सबको एनहांस कर देती है ऐसी पैंट्स। एंड मतलब फिट अच्छी हो ना किसी चीज की तो मतलब पैसे खर्चने में भी नहीं है। एंड दीज आर नॉट सो एक्सपेंसिव। ऑफ कोर्स अगर आप दूसरे कहीं ब्रांड ब्रूंड से तो एक्सपेंसिव पड़ेगा, बट आई गॉट दीज पैंट्स ऑल्सो फ्रॉम माई ओन ब्रांड, सो दीज वर इनएक्सपेंसिव एंड इन योर बजट ऑल्सो। सो इफ यू वॉन्ट देम, अगेन आई एम नॉट फोर्सिंग यू, बट अगर आपको अच्छी लग रही है तो आपको लेनी है तो व्हाई नॉट। नेक्स्ट वी हैव अदर हाई वेस्ट शॉर्ट्स। एक ब्लैक शॉर्ट्स तो होनी चाहिए। मतलब मैं इतनी देर से बोल रही हूं कि मैं ब्लैक एंड व्हाइट पे नहीं जाऊंगी, बट ये एक ऐसी शॉर्ट्स है जो मैं छोड़ ही नहीं सकती थी। मतलब ये इतनी वर्सेटाइल है, हम इतने तरीके से इसे स्टाइल कर सकते हैं। दीज आर हाई वेस्ट शॉर्ट्स बाय द वे, एंड दीज आर फ्रॉम H&M। यस, दीज आर फ्रॉम H&M और ये भी मैंने स्टाइल की हुई है। एक्चुअली ये मैंने ग्रीन शर्ट के साथ ही स्टाइल की थी, सो इट लुक ब्यूटिफुल। एंड नेक्स्ट शॉर्ट्स वी हैव अदर हाई वेस्ट। दीज आर अगेन हाई वेस्ट शॉर्ट्स, ग्रीन इन कलर। मतलब बहुत ही अच्छी लगती है पहन के, इतना सुंदर, इतनी अच्छी वाइब आती है ना, मैं आपको क्या बताऊं। दीज आर अगेन फ्रॉम माई ओन ब्रांड, सो या बोर मत हो जाना यार, मैं अपना ब्रांड बोली जा रही हूँ तो। पर सच तो यही है कि मैं अपने आप की क्लाइंट हूँ,
so it's good turn off, got good on other side. So the last thing I have on this rack is this kurta. So agar aapko matlab ye particularly aapko ye kurta kurta lene ki zarurat nahi hai, I'm just giving you an idea. This is from a store in GK, Shraddha Bhai Reena Kumar, and unse hai ye kurta. It's a shell kurta. आपको पास से दिखा देती हूँ. दिस इज ऑर्गेन्जा फैब्रिक एंड पूरा एम्ब्रॉयडर्ड है यहाँ पे, एंड पूरे स्लीव्स पे भी शेल लगे हैं, एंड्स पे भी शेल लगे हैं. देखो इट्स सो ब्यूटीफुल गाइस. मतलब ऐसे क्या बोलते हैं उनको, ये स्टेटमेंट पीसेस ही होते हैं. आई विल काउंट दीज इन स्टेटमेंट पीसेस ओनली, बिकॉज कुर्ता तो यार हम पहनते ही हैं, बट एक होता है ना कि अच्छे कुर्तेज एक होता है ना कि यार कुर्ता कलेक्शन तो सबकी सबके पास ही होती है आजकल, बट और नॉर्मल कॉटन के, नॉर्मल जॉर्जेट के, मतलब जो भी हम खरीदते हैं, दीज आर ऑल कॉमन. बट ऐसे कुर्ते ना बहुत ही एक स्टेटमेंट पीस में काउंट हो जाते हैं, क्योंकि आपको दिख ही रहा है कि एक शेल है उसमें. मतलब मैं और उसको स्टाइल नहीं कर सकती, क्योंकि वो खुद में ही है, अपने आप में पीस है. सो आप इन्वेस्ट कर सकते हो, बहुत अच्छे अच्छे कुर्ते मिंत्रास पे भी मिलते. मिंत्रा में भी मिलते हैं, बट मिंत्रा में ना थोड़े कॉमन से मिलते हैं, तो मैंने इतने पीसेस देखे नहीं है. आप आरकी बाय ऋतु कुमार ट्राई कर सकते हो, दे हैव रियली नाइस कलेक्शन. एंड श्रद्धा बाई रीना कुमार यू कैन ऑलवेज चेक आउट, उनका स्टोर है और वो अपॉइंटमेंट पे जाना होता है वहां, सो यू कैन ऑलवेज गो देयर. एंड मैंने तो वहीं से लिया था अपना. सो या दैट्स ऑल फॉर द वीडियो. आई होप यू गाइज गॉट एन आइडिया ऑफ वॉट इज इन एंड वॉट इज ट्रेंडी राइट नाउ. सो प्लीज डू लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो. एंड आपको कैसी और वीडियोज देखनी है तो वो भी अगर आप हमें बता दोगे तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा. सो या दैट्स इट फॉर द वीडियो. दैट माई होल रैक, आई शोन माई एवरीथिंग टू यू. सो आई होप यू लाइक दिस, एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक, कॉमेंट एंड सब्सक्राइब टू आर चैनल. प्लीज शो सम लव एंड हेल्प अस ग्रो हियर ऑल्सो. सो आई सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो. बाय.